खूबसूरत और मजबूत पालतू जानवर है। इसकी कद लंबी होती है। घोड़े के दो छोटे कान होते हैं। अमूमन इसकी छोटी आंखें होती हैं। इसकी लंबी दुम काफ़ी घनी होती है और इसकी गर्दन पे लंबे लंबे बाल बहुत ही दिलकश नज़र आते हैं। घोड़े का बदन बहुत मजबूत होता है। घोड़े कई किस्म रंगों के होते हैं, जैसे काले, सफ़ेद, भूरे और इसी तरह कई नस्लों में होते हैं, जैसे अरबी घोड़े, राजस्थान में मेवाड़ी घोड़े। अगर देखा जाए तो घोड़ा एक बहुत मुफीद जानवर है। ये बहुत तेज़ चलने वाला जानवर है। इसको लंबे सफ़र के लिए फौजी कई अरसा से इस्तेमाल करते आ रहे हैं। घोड़ा पूरी दुनिया में पाया जाता है। ये बहुत से रंगों और नस्लों के होते हैं। सबसे बेहतरीन घोड़ा जो होता है वो अरबी अरबी नस्ल के घोड़े को सबसे अच्छा समझा जाता है। फ़ौज के लिए ज़्यादातर अरबी घोड़ों का ही इस्तेमाल किया जाता है। इन घोड़ों की ख़ास तरबियत की जाती है। ज़माना कदीम से ही घुड़सवार दस्ता बड़ी तादाद में होता था और इन घुड़सवार दस्तों का जंगों में बहुत अहम किरदार होता है। खुराक की बात की जाए तो घोड़ा एक सब्ज़ी खोर जानवर है। ये घास के छिलके और दाना खाता है। इसका सबसे ज़्यादा पसंदीदा ग़िज़ा चना है, जो इसकी ताकत का बुनियादी ज़रिया है। मैदानी इलाकों में घोड़ा सब्ज़ घास चरते हैं। घोड़ों के रहने की जगह जहाँ पे इनको रखा जाता है, रिहाइशगाह को अस्तबल कहा जाता है। अस्तबल में इनके रहने और खाने पीने का मुनासिब इंतज़ाम किया जाता है। घुड़सवारी बादशाहों, नवाबों, जागीरदारों का शौक है। आजकल घोड़े का इस्तेमाल काफ़ी हद तक महदूद हो गया है। घोड़े आजकल टांगा खींचने के इस्तेमाल में आते हैं। टांगा और देहाती इलाकों में तो ज़्यादा इस्तेमाल होता है। शहरों में भी काफ़ी मौक़ों और मजहबी तकारीब में घोड़ों को रथों में चलाया जाता है। सजे हुए घोड़े देखने में बहुत ही दिलकश लगते हैं। शादी के मौके पर दूल्हा घोड़े के पुश्त पे बैठकर शादी के लिए जाता है। उस वक्त घोड़े का काफ़ी लवाजमात के साथ सजाया जाता है और घोड़े का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर खेलों में किया जाता है। पोलो का खेल घोड़े की पीठ पर बैठकर ही खेला जाता है और शहरों में हॉर्स रेसिंग के मुकाबले भी होते हैं, जिसमें लाखों रुपए के इनामात पेश किए जाते हैं। घोड़ा एक इंतहाई शानदार सवारी भी है और ये ताकत की अलामत समझा जाता है।
you